हेलो फ्रेंड्स, बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नेम की रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने नेम की रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 5 सेकंड में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, कोई डाउट हो तो कमेंट करना, और आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमें जाना है पहले अपने क्रोम में, ओपन कर लेता हूँ। फ्रेंड्स देखिए, मैंने वेबसाइट पहले सर्च करके रखी थी, तो मैं इसमें रिंगटोन दिखा देता हूँ आपको। पहले 2 बार ट्रिंग रिंगटोन आएगी, उसके बाद आपका नाम बोला जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, Please pick up the call. तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे हमारी रिंगटोन बन के आ गई है, तो फिर हम इसे डाउनलोड करें। यहाँ पे डाउनलोड MP3 का भी ऑप्शन आ रहा है। कस्टम दिस रिंगटोन, आप इसे गैलरी में भी डाल सकते हो। क्रिएट योर नेम रिंगटोन। फ्रेंड्स, आपको जो भी नेम है तो आप यहाँ पे लिख देना। तो मैं आपको दिखाता हूँ करके। लोडिंग लेगा, लोडिंग लेने देना है। फ्रेंड्स, उसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पे आपका नाम बनेगा। तो मैं अपना नाम लिख रहा हूँ, मेरा नाम विनोद है। मैंने लिख दिया विनोद। यहाँ पे लिखा है प्लीज़ पिक अप द फोन। आप चाहे तो कुछ और भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लिखा है समवन इज कॉलिंग यू, यू हैव अ कॉल, यू जस्ट रिसीव द टेक्स्ट मैसेज ऑन कस्टमर। तो मुझे अगर प्लीज़ पिक अप द कॉल अच्छा लग रहा है तो मैं ये सेट करूँगा। और यहाँ पे आप रिंगटोन सेट करेंगे। मैं आईफोन रिंगटोन यहाँ पे नेक रिंगटोन लगानी है, तो नेक रिंगटोन पे आपको क्लिक करना है। तो मैं कर देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, रिंगटोन बन रही है हमारी, अभी बन के आएगी, तो हमें थोड़ा वेट कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, बन के आ गई है। हमें यहाँ पे प्ले का ऑप्शन दबाना है। सुन के फ्रेंड्स, आप थोड़ा लोडिंग लेगा। Please pick up the call. फ्रेंड्स देखिए, बिल्कुल परफेक्टली बन के आई है। अगर आप भी चाहें तो मैं क्या नाम है, अगर आप भी चाहें तो आप भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहीं से इस वेबसाइट को खोल सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों तक पहुँचाएं वीडियो, और कोई डाउट हो तो कमेंट कर दें। और आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करें। आपको सब्सक्राइब करने पर ये फ़ायदा होगा कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स